नमस्कार, आप देख रहे हैं चैनल वन। रोटरी क्लब ऑफ सेंट्रल कलकत्ता एंड EKNF ट्रस्ट हॉस्पिटल की तरफ से वेंटिलेटर मशीन और एपी फिस्टुला मशीन का इनॉग्रेशन सेरेमनी का आयोजन 6 सितंबर को रखा गया था। इसके साथ ही आपको बता दें, IN हेल्थ चेकअप कैंप और पुलिस डे का सेलिब्रेशन भी इसी दिन ईस्टर्न बैंक्वेट कोलकाता में संपन्न किया गया। सबकी साथ और प्रेरणा से ही संस्था चल रही है, बढ़ रही है। मैं कम शब्दों में इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद आपको। ईस्ट कोलकाता नागरिक फाउंडेशन 2004 कार्यरत है, जिसके अंदर विभिन्न प्रकल्प ईस्ट कोलकाता के द्वारा चलाए जा रहे हैं। आज पुलिस डे का दिवस, सुबह से यहाँ पे आज पुलिस डे के जितने भी लेक टाउन थाना अंतर्गत और आसपास के जितने भी थाना अंतर्गत में जितने भी वॉलंटियर्स हैं, ऑफिसर्स हैं, जितने भी सिविल पुलिस पर्सनल्स हैं, सबका हेल्थ कैंप सुबह से हुआ। उनका आई चेकअप, उनका ECG, आज रिफ्रैक्टर मशीन भी यहाँ पे थी, जिससे उनका रेटिना का स्कैनिंग भी हुआ।
ईस्ट कोलकाता नागरिक फाउंडेशन का आभार प्रकट करते हुए मैं 2 4 शब्द करके, ये पुलिस का काम ऐसा है कि पेनाल्टी से गोल करना, पेनाल्टी से गोल किए, अरे नहीं करने से अरे इतना खराब है कि एक तो पेनाल्टी में भी गोल नहीं करता। तो पुलिस का नौकरी कुछ ऐसा ही हम लोगों का है, ये हम लोग का पुलिस नहीं सम्मान करते, सारा बरस रहता है, आज भी करते हैं। तो हमारा पुलिस के तरफ से ईस्ट कोलकाता नागरिक फाउंडेशन को हम बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं इन लोगों का कि ये लोग ये हम लोग का सम्मान दिया है, बुलाया है। धारणा चेंज हो गई। जो एक धारणा 10 साल पहले पुलिस के लिए हुआ करती थी कि पुलिस क्या कर सकती है, मैं आपको खाली इतना ही बताना चाहूँगा कि कोरोना में जो काम हमने किया वो अगर पुलिस साथ नहीं हुआ है, उस टाइम में नंदगांव वाइसी थे, शायद वो सोसाइटी के लिए भी वो काम नहीं हो सकता। तो प्रैक्टिकल घर घर में फैमिलीज में ये चल रहा था कि भाई तुम बाद में जाओगे कोरोना में, कोई की बीवी रोक रही है, कोई की बहन रोक रही है, कोई का हस्बैंड रोक रहा है, पूरा पुलिस का दल बल समेत रोड पे थे। एक वुमेन सेंटर बना रहे हैं, वो भी रोक रही, उसमें हमारे साथ में। तो मैं आज सतीश जी और राजगरिया जी जो मैंने शुरू से यूज करता हूँ, और मैं ये कि आज सर हमारे साथ ऐसे ही रहिए जैसे बढ़ रहे हैं। हमारी कोई मिस्टेक हो तो हमको बताइए ताकि हम उसको सही कर सकें। बिकॉज राजगरिया जी का मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ और आपके सामने इनका जो मार्गदर्शन है वो ऑलवेज मैं चाहता हूँ कि वो हमारे साथ रहे। साथ में ईस्ट कोलकाता नागरिक फाउंडेशन और रोटरी क्लब के सारे आदमी लोग। पीयूष पेपर नैपकिन। सबसे पहले चैनल वन नेटवर्क के सारे श्रोता को मेरा नमस्कार। मैं प्रकाश राय आज का जो ये प्रोग्राम है पुलिस डे का, हम लोग जब फर्स्ट कोरोना स्टार्ट हुई उस टाइम में एडमिनिस्ट्रेशन का सारा जो हेल्प मिला ईस्ट कोलकाता नागरिक फाउंडेशन, सारा इस एरिया में जब कोई एक आदमी भी बाहर नहीं निकलता था तब पुलिस की टीम गाड़ियां सारे मिलके, उस समय गौरव शर्मा सीपी सर थे और सारा उनका, और यहाँ पे आईसी सर थे, सबको मिलके जो सपोर्ट किया ईस्ट कोलकाता, तब से ये चला आ रहा है। हर साल हम लोग बना रहे हैं। हमारा यही ध्येय रहता है कि पुलिस पर्सनल जो हम लोग को सारा साल हेल्प करता है, जो इस एरिया के अंदर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन इतना बढ़िया है, इनका सारा हर टाइम कोई भी समस्या हम लोग को होती है तो ये लोग तत्पर रहते हैं सॉल्व करने के लिए। टाइप ऑफ फेलिसिटेशन, उनका आभार पुलिस प्रशासन का। इसमें एसीपी सर, डीसीपी सर, अनीश कुमार, अच्छा फिर जॉइंट कमिश्नर साहब डॉक्टर अपना वरुण शेखर सर हैं, फिर सीपी सर, इन लोग के साथ हम लोग का मतलब संपर्क और कंटिन्यूसली उनका हमारा सपोर्ट मिल रहा है। आज इस एरिया में दक्षिणधारी में अपना ई शिक्षा केंद्र और अपना वुमेन स्किल डेवलपमेंट एम्पावरमेंट सेंटर भी विधाननगर कमिश्नरेट के साथ चल रहा है। टेलीमेडिसिन भी विधाननगर कमिश्नरेट के साथ चल रहा है। बाकी हमारे प्रेसिडेंट साहब ने बताया कि ओवरऑल ईस्ट कोलकाता नागरिक फाउंडेशन क्या क्या कार्यक्रम कर रही है, कितने डिवीज़न चला रही है। बेसिक कंसेप्ट यही है कि कोई भी आदमी इस समाज में पैसे के अभाव में चिकित्सा रहित ना रह जाए, हमारा ध्येय यही है। अब से मेडिकल कैंप चल रहा था, अभी दोपहर में P10 में अपना 2 मशीन्स की ओपनिंग है जो रोटरी के द्वारा और अपना श्री हनुमान सेवा ट्रस्ट के द्वारा हमारे को दी गई है, वेंटिलेटर और एक AV फेस्टुला की मशीन। शाम को जो सारी चीज़ है वो सारा सब आपके सामने में ही है। तो मैं सभी को ये देता हूँ, बात कहना चाहता हूँ कि हमारी सुविधाओं का और हमारी जितनी भी संस्था डिवीज़न की सबका लाभ उठाएं और सब कोई उसके
हमारी प्रोग्रेस को निरंतर हम लोग आपको बताते जा रहे हैं। नई नई चीज़ें जो जुड़ रही है तो वो लोग आप लाभ लें, और इसी बात से मैं अपना ये समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। वन के दर्शकों को मेरे से बहुत शुभेच्छा और बधाई। पुलिस डे का जो ईस्ट कोला नागरिक फाउंडेशन पुलिस डे मनाती है या सेलिब्रेट करती है, उसका मेन हमारा जो मकसद है वो यही है कि पुलिस को की जो ड्यूटीज़ है, पुलिस की जो कार्य क्षमता है वो कोरोना में बहुत ज़बरदस्त रूप से सामने आई है। पुलिस ने जो काम कोरोना पीरियड में किया है उससे सोसाइटी, उससे जो लोकल पब्लिक, उस थाना के अंडर में आने वाली जनता, उनको जो पुलिस की सहायता, जो उनको हेल्प मिली है, उसके बाद से एक पुलिस के प्रति जो रवैया था वो पूरा चेंज हुआ है। उसी को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने पुलिस डे, जो वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने ऑलरेडी 1 सितंबर पुलिस को फैसिलिटेशन करने का, पुलिस को फैसिलिटेट करने का जो निर्णय लिया है, उसी को आगे बढ़ाते हुए ईस्ट कोला नागरिक फाउंडेशन ने ये निश्चय किया कि भाई पुलिस को अपने को एक फैसिलिटेशन इसी तर्ज पे देना चाहिए। तो मैं आपको यही बोलूँगा कि आज के दिन हम बहुत सारी एक्टिविटी बहुत सारे फील्ड में हम कर रहे हैं और आगे करते रहें, ये हमारी एक इच्छा है। धन्यवाद। नमस्ते, मैं सतीश जलान, प्रेसिडेंट रोटरी सेंट्रल कलकत्ता। आज हम लोग यहाँ पर पुलिस डे मना रहे हैं विधाननगर कमिश्नरेट के साथ। पुलिस की सेवा हम लोग 24 घंटे लेते रहते हैं। ये हमारे रोड के गार्जियन हैं, हमारे पीस के प्रोटेक्टर्स हैं। तो इनके सर्विसेज को अप्रिशिएट करने के लिए एक प्रोग्राम आयोजित किया गया है, जिसमें हम विधाननगर कमिश्नरेट के पुलिस ऑफिसर्स और पुलिस स्टाफ्स, वॉलंटियर्स जो भी यहाँ काम करते हैं, उनको उनके सर्विसेज के लिए रिकॉग्नाइज़ करने वाले हैं। इस उपलक्ष्य में आज सारे दिन हमारे यहाँ पर एक हेल्थ कैंप भी पुलिस के लिए ऑर्गेनाइज़ किया गया था और उनकी फैमिलीज़ के लिए भी, जिसमें हमने ब्लड प्रेशर, शुगर, रेटिना के लिए जो USG होती है आई की, वो डायबिटिक न्यूरोपैथी, डायबिटिक रेटिनोपैथी और अदर हेल्थ चेकअप भी करवाए, जिसमें करीब 150 से ज़्यादा पुलिस ऑफिसर्स और उनके फैमिली मेम्बर्स पार्टिसिपेट किए। और अभी के जो प्रोग्राम है उसमें आशा कर रहे हैं कि 200 तक पुलिस ऑफिसर्स आएंगे, जिनको हम फेलिसिटेट करने वाले हैं। डायलिसिस जो प्रोग्राम है हमारे क्लब का एक रेगुलर प्रोग्राम है, जिसमें बहुत लोग आते हैं जिनको सब्सिडाइज वे में हम लोग डायलिसिस प्रोवाइड कराते हैं। और आज एक नई मशीन का इनॉग्रेशन हुआ, AV फिस्टुला मशीन, जो एक एडवांस मशीन है, जिसमें डायलिसिस की और सुविधा बढ़ रही है। इसके अंदर बहुत दिन से ये प्रोजेक्ट हम लोग हमारे मन में था, आज फाइनली इसको हम लोग ने इम्प्लीमेंट कर दिया है।